So beautiful, so elegant, just looking like it. Wow! भेज वाले कोरेटा पनीर दही बुंदी आउ दाली आ पापड़ ही आउ नॉन वेज वाले कोरे चिकन है। फाइनली टा मैं रावण तोरा के पहुंची गलु देखि पारथो एटा। वेलकम टू रावण तोरा एम्पायर। रावण तोर बोले आमे एटा लंका के आसुन लागु जे हमकु रास्ता। हेलो गाइज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो देखी पार्थ कॉलेज हॉस्टेल जाऊँ आम सकाल सकाल 6 बजलान आम बाहरी पड़न। आज पिकनिक अच्छे आउ पिकनिक स्पॉट ना हूँ रावणधरा जेनटा कि भवानीपाटना अच्छे। तो सेनके आम पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट सांगे सांगे आम मैथ डिपार्टमेंट जाऊँ राजेंद्र यूनिवर्सिटी टुलू आउ साजन अच्छा बाहरी बाहरी पलिया आसल। तो काଣା कह पिकनिक जाऊँ न्यू इयर लगी। हाँ पिकनिक तो जाऊँ बट आमर पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट रू पिला गर्ल्स मैंने कम बाहर जेन खराब लगे। आम तो केते आमर बैच रो 3-4 जन पिला अच्छे। बाकी समस्त जाइए सार मैम मैंने भी जाइए ऑफिशियली गोटे खुश लगी था। बट ये भितर भी व्यस्तबहुल जीवन रे भी जाऊँ से बड़ है देखा जाओ केना व्यस्तबहुल जीवन जिन कहले साजन एक्चुअली एग्जाम मुझे 27 तारीख इंटरनल सो एतले प्रेशर तो अच्छे बट जीवा पड़ जे का करम। हां चलो एंजॉय करमा बाकी आ देखो बस आसला ना आउ पिला ने अटकी जनेटा जीवार लेडा दा सीट আছে তো सीट मिलवा के नहीं मिलवा भाई चल चल ओ सीट नुर मन लगी बॉल सीट बाछो आमे जमन बस तेरे जागा रखे जाना बस में लगी हां आओ दूसरी है ना छ बढ़िया बहुत एक्साइटेड आवर सीट कितने स्ट्रेंथ है 0 लास्ट। तो हमको लास्ट सीट मिली जे देखो तो क्लास है लास्ट में जाऊ पिकनिक रे भी लास्ट सीट बस रे। A few moments later. जय जगन्नाथ जय मां पटनेश्वरी बारा बतारा ये मैं हूँ या कोई और है मेरी तरह। कैसे हुआ तू इतना जरूरी कैसे हुआ। फाइनली भवानीपाटना पहुंची गलु है दे पार दो
A few moments later. वाह देख पार्थ बेटा आम से रावण धरा पाक पाक आइलु न इड़ा पूरा नेटवर्क जीरो नो नेटवर्क जोन पूरा जंगल पहाड़ पर्वत बहुत अच्छे so beautiful so elegant just looking like it wow लॉर्ड विष्णु नवरत्न माखुजन नवरत्न तेल माखबे डांस करबे ना हो नवरत्न तेल ठंडा ठंडा कुल कुल हंसी दियो मूल मूल याडा टिके स्माइल करा था प्लीज वाह स्माइल तो फिदा हंसी रे फसी जियो फाइनली हम पहुंची गलु रावण द्वारा के देखिए हमर पिकनिक स्पॉट जेंटा के डेस्टिनेशन थिला आ हमर पहाड़ से गेट अच्छे इनके जिमा है बुली तो चलो जिमा पूरा देखी पार्थ बाटा गला बहुत नेचर जगह देखलु पूरा जंगल एरिया पूरा नेचर भल जगह देखा मिलवा इने जहाँ आम भावलु न बहुत पहाड़ पर्वत अच्छे यार जंगल पूरा अच्छे तो भल लगवा एंजॉय करमा चलो फेस वाश धरिक आइल का हो टुलू और रथ रथ भल से रथ मिशन सक्सेसफुल पानी टच करमा के ठंडा अच्छे ये बा -1 टेम्परेचर थी अरे बा ठंडा ये इन्हें गाधला वाला सन्नीपात हवाटा सियोर है क्योंकि तू अब टिफिन रेडी हो गलान पकड़ी छणा चलीजे आउ पकड़ी संगे संगे काना खटा कहीं खटा केना अच्छे उठ खटा देखासी मुई ये बता खटा गार्निश कर धनिया पत्र पकईकरी चलो चालू चालू यह कुटमान आउ मिकु सारे लंगा हो खावाटा जे पकड़ी टेस्ट थिला तो पकड़ी भल लागला पकड़ी टिका डिमांड होची ओहो डिमांड अकॉर्डिंग सप्लाईटा हेना पारे जेतु शॉर्ट पड़ला हो डायरेक्ट मिल एडजस्ट करबो आ ठीक है पियो पियो ओ पकड़ी टेस्ट नहीं कर पाला हो सब काफी एडजस्ट करो ओ लॉर्ड विष्णु खाला तो सब हैं आउ ना न हो ख ख सब सारे दियो हैं मैं खाई सारली न आ सुसरी टेस्ट करना छै कह देखो बोले हनु नहीं जाओ हमको तो शॉर्ट ही हनु नहीं जाओ सुसरी टेस्ट करना है कह भल है तो नियत नहीं कथा सुनवान खाली खाबार फोकस कर जान पूरा भुजा भुजी गुलेर खाई जाऊँ बोल जाए ख ख फाल्गुनी 3 दाना पी सारे न आ गए पीबे एटा पियो पियो देख लुकिर खटा पी जाऊँ A few moments later. फाइनली रावण तोरा के पहुँची गलु देखी पार्थो एटा वेलकम टू रावण तोरा एम्पायर ऑफ वाटरफॉल एंड वाइल्ड लाइफ एटा देखी पार्थो एटा भीतर एटा अच्छे तार गेट टिकेट इना करब 10 टका पड़े टिकेट आउ देखो गोटा आमर बाघर गोटे अच्छे स्टेच्यूटे भी रावण द्वारा एम्पायरटा किए इनागोरेट करथिला जे कैप्टेन दिव्य शंकर मिश्र जे कि आमर एनर्जी इंडस्ट्री मिनिस्ट्री थे यहाँ देखिए गोटा गेट अच्छे मेन गेट आम गूगल चेक करूँ एंता दिशा डिटो एंता दिशे भी यहाँ बहुत यहाँ आईसन बस मैंने देखी पार्थ आमर बस एटा अच्छे अच्छे यहाँ मैंने जगह जुगे आम आबरिकी एना आम यहाँ करमु पूरा भल अच्छे नेचर जगहटे तो चलो जी एंजॉय करमा हो ना तो यहाँ आम एंट्री कलु टिकेट कर सारूँ न आम भितर बुली जाऊँ तो चलो जी बुली देखा के नजारा अच्छी सब रावण दर बोले आम लंका के आसुन लगुच आमको रास्ता भी देखी दियो लंका एक्सप्लोर करूँ तो आम लंकार रास्ता तुम देखो देख के अच्छे पलिया साइंस डिपार्टमेंट गोटे फाल्गुनी थी बाकी मैथ डिपार्टमेंट गोटे फाल्गुनी बाहर न यहाँ फाल्गुनी गोटे मैथ्र यहाँ फाल्गुनी गोटे पॉलिटिकल मार्सा 2.0 एक नंबर चलो चलो ये जोड़ी कायम रहे
तो हमर संगे फर्स्ट ईयर भाई माने एटा आछन भाई माने हमें भाई हो फर्स्ट ईयर भाई एटा फर्स्ट ईयर संग आड़े फर्स्ट ईयर संग हमर फर्स्ट ईयर देखो तो एटा दुनिया रो 10वां अजुआ पत्थर रो गज उठी जे तो ई गजटा केंदी उठला के जानि छ बोले कमेंट बॉक्स रे सजेशन दियो आमे भी ट्राई करू पत्थर रे गज उठावाटा हां साइड रे झरना रो शब्द सुबला न कुळु कुळु नाद रे तो देखमा आके केनता गाना अछि चलो आउडा हमर चली जा क्लास देखो तो पदार्थ को साइजन आउ चली जन चलो चलो पकड़ी खाइलो आते स्लो चलो गाँ टे जल्दी चलो बजरंग दा चलो चलो पकड़ी पर खाइल ना टे जल्दी चलो मां चलो हम तो नहीं पेलू चलो मिल एडजस्ट करमा आसो चावल वाले कर गाना बजाना एटा गोटे इने गोटे बनै जन स्तूपटे सीरियसली व्हाट इज दिस अनदर प्लेस जे लाइना लिखि दिसी ओडा माकड़ बिहा का माकड़ दिदा एटा रावण रो लंका ओ देखो लंका जली जाउ तो ऊपर रे रेस्टोरेंट अच्छे देख पार माँ माणिक्य रेस्टोरेंट आटा आमर ये जलप्रपात पाखे तो चलो जीमा देखमा इटा छुआ खेलाटा भी बनाई इटा इटा कहीं जस्टिस दे छुआ मान को अलग इटा देख प्रियदर्शनी निजे इटा दुली होजन कहीं किसी ना आम अच्छू मेडिकल टीम में कॉल करूँ स्कूल छुआ मैंने आसन टूरिस्ट पूरा गोटे टूरिस्ट प्लेस बोली बहुत जगार आउसन Exactly, what is this place? This is Kalahandi. इनटा शिव मूर्ति टे अच्छे देख पार झरणा पछाड़ा अच्छे आउ भल लगे पूरा आसले गोटे गोटे ठंडा पवन बहुत गोटे बाकी ज्वर आनी जावा गाधब बोले बहुत ठंडा पानी पूरा बाहर आ गोटे कथा इन डिमेरिट बोले इन पूरा नो नेटवर्क जोन मुटे नेटवर्क नहीं आवार एयरटेल भी जियो हो तो जे भी आस ऑफलाइन गाना मैंने आनते बोले भल से नाची दे पार्बो बजा बोले झरणा टे देखी सारा पर आम आटी गोटे ऊपर आड़े आसचु दे पार टे चढ़ाई पड़े बोले झरणार ऊपर फ्लोरटा तो चलो जिमा आगे आमको लीड कर क्लास लेडी डन हाँ खुशी होते कहल ना नहीं कह न था ब्रिज देख पार आम दूरी आसलु न ऊपर के आसू रास्ता नहीं पार्क के ऊपर से ऊपर अच्छे चली चली पूरा 2 किलोमीटर चलना रास्ता नहीं पार्क के कन्फ्यूज हो फिर मुझे कि जीवन नुरी चलो जीवन देखा ये ऊपर कार मैंने भी आसे कार स्कूटी बाकी बस के एलानो बस में आसती तू देखिए पता सांग पचार हो चल 2 किलोमीटर चले देखिए पता ऊपर एटा बड़ रावण धरा अच्छे और इनके आसलु बहुत स्ट्रगल चलला पर आम पहुँचीचु दीर्घ बट गर्ल्स माने आसी नहीं पारले तांकर लगे फील वेरी बैड बड़ रावण धरा बोल कहीं बड़ रावण धरा बहुत कम छोटा गोटे बाहर एटा चलवा जते आला देखलु आ का करमा A few moments later. तो फाइनली आम बुली बुला पूरा बड़ रावण दर छोट रावण दर सब वाटरफॉल सब बुली बुला आसलु आदे आमर लंच स्टार्ट हवा देखी पार पछाड़ा अलग पार्टी मैंने आसन भी भोजी भाई स्टार्ट कले न कैन स्कूल आसन बहुत एटा गोटे टूरिस्ट अट्राक्शन बहुत आड़ू आउन तो चलो आमर भी लंच करमा हम लंच तो देखला न भेज वाले कर पनीर दही बुंदी आउ दाली आ पापड़ है आउ नॉन भेज वाले कर चिकेन है भलेंटियर मैंने खाए जाना को बांटुले ओ बजरंग दा टेस्ट केना अछि रुपेश दा ठीक है दा भोजी खाइल बासन माझ निष्कट परवर्ती प्रसंग बिना निमंत्रण अतिथि पेट भरी भोजी खाइले और शेष में धरा पड़ जबारु बासन माजिबक पड़ला हमर लंच संगे संगे ताकर भी लंच हो सामने पिकनिक सेलिब्रेट कर दे पारथबो हमर माकड़ माने पिकनिक भोजी सब हो देखो तोरा पूरा हरबड़े हरबड़े खाऊन मार धर खाऊन पूरा ये बहुत टीम भोजी कर स्कूल कॉलेज रू बहुत इना भाई मैंने भाईजन
भाई एटा केन स्कूल रहिजो ओ भाई केन स्कूल रहिजो केन डिस्ट्रिक्ट ठीक अच्छे खाई सारा पर देखा तो एटा बैडमिंटन खेला चल जाए टे हजम करा करी चल जाए खेलुजन एटा मैंने भुजी करी फिर जाई माने हमको बाय करमा हला बाय करमा श्योर चलो स्ट्रेंजर को बाय करमा दे बाय करमा এটা দেখবা গোটে স্কুল বালে আসলে বাই কর্ম দাকে মানে বুঝি করে আসলে বাই টাটা সি ইউ সুন बाय फिर Bye. मिलेंगे कभी A few moments later. A few moments later. तो आम एटा भवानीपाटना टी अटकी वो चाह पीऊँ जेहेतु आम सेन 5 बजे बाहर आम भोजी भी सरला आम नछाटा बेसी किसी करना पार्लु आउ कलाहांडी गोटे फेमस पार्क जेना अच्छे आम कहीं पार्क भागरथी पार्क से बुलवा लगे आम आसलु जल्दी करी नाई नाचिकी बाकी आसुन आसुन क्या करब बंद होगा पार्कटा इसलिए आम एटा भलसे नाचिकी ना पार्लु बस भितर जहाँ हो नाचुचु एथर भागरथी पार्कटा मिस होगा बुली भल लगी नेक्स्ट थर जिन एमा हमर एग्जाम माने सरी गरी नेक्स्ट थर पूरा भागीरथी पार्क खाली 2 घंटा 3 घंटा जेते पारमा खाली भागीरथी पार्क ही टाइम स्पेंड करम ओ दान दा कोयो कि नेक्स्ट टाइम वाले स्पेशल भागीरथी पार्क ले दिन आसमु आ हेदिन आ मिस नै करू टाइम भी हम जल्दी आसमु आ बोल से बोलमु आबू गादी रे आबू गादी नई खानी थी नी तते जोगी रे ननी आबू गादी A few moments later. तो हेदेटा बहुत बड़ जर्नी आमर सरला हेदे पहुँचीनु हेदे हॉस्टल के इनु आम आमर गाड़ी अच्छे आम घर के जीमु हेदे बहुत भल लागला के दिन पर पिकनिक गलु न्यू ईयर गोटे पिकनिक सेलिब्रेट कलु भल लागला आमर गोटे अलग डिपार्टमेंट संगे मैथ डिपार्टमेंट संगे गलु मैंने भाभी थे एंजॉय कर पारमु गोटे अलग डिपार्टमेंट संगे जाइकरी
फिर भी आम बहुत एंजॉय कलु से बहुत कोऑपरेटिव थे मिसिक नचा गिदा कलु खाना पीना कलु बहुत एंजॉय कलु तो भल लगला तो एतकी आज ब्लॉग वीडियो के लास्ट देखा बहुत बहुत धन्यवाद आउ एंता का वीडियो देखा लगे चाहूँ बोले चैनल के लाइक शेयर और सब्सक्राइब करब थैंक यू।